मेरे को ही चलानी पड़ेगी यार, ना इसको रिवर्स आता ना कुछ। बाहर निकल यार मेरे से खुल नहीं रहा, कैसे खुलता है? अरे तेरे को खोलना भी नहीं आता क्या यार? तू भी यार गाड़ी चलाएगी यार, निकल अब बाहर। थैंक यू यार, मजा आ गया गाड़ी चला के, अगली बार भी ऐसी देख चलाऊंगी। कितनी धूल है यहाँ पे, जल्दी बैठ। मजा आ गया आज तो। हाँ मजा आ गया ना। अब तू मेरा भी एक काम कर दे। क्या? मैं ना अब 120 पे गाड़ी चलाऊंगा, मेरी रील बनानी है, तेरे को बाहर खड़े होके जा। कहाँ पे बाहर खड़ी तू हूँ? वहाँ पे खड़ी हो, वहाँ जा जा। अच्छा वहाँ पे, ठीक है। हाँ अभी मजा चखाता हूँ इसको। लेकिन वहाँ जाके करना क्या है? मैं गाड़ी तेज चला के आऊंगा तो बस मेरी गाड़ी वाली वीडियो बनानी है। चल ठीक है, जल्दी आइयो। ठीक है चलो वहाँ खड़ी है, गाड़ी तेज भगा के दिखाता हूँ इसको। कहाँ चला गया? इतनी दूर का लेके जा रहे गाड़ी? अब आएगा मजा, अभी इसको मजा चखाता हूँ, है ना? मेरी गाड़ी धूल में लगी थी ना। नेक्स्ट पार्ट के लिए सब्सक्राइब करें।